दोस्तों नमस्कार, मैं सत्यपाल सदावत और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा दें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो पे एक लाइक ज़रूर छोड़ दें। आज दोस्तों हम आपको बताएंगे सर्दी का अचूक उपाय जो आप घर में भी कर सकते हैं थोड़े से मेहनत के साथ में। और वो जो सर्दी का अचूक उपाय है वो है राबड़ी। राबड़ी दो प्रकार की होती है। एक ठंडी राबड़ी होती है जो मई जून के महीने में पी जाती है, और एक होती है गर्म राबड़ी जो सर्दियों के अंदर खास करके दिसंबर जनवरी के महीने में पी जाती है। इसको पीने के उपरांत आपको सर्दी का एहसास नहीं होगा। आपको यूँ महसूस होगा कि जैसे आप अभी गर्म शॉल या रजाई ओढ़ कर घूमते रहते हैं, उसी प्रकार से आपको इसका एहसास होगा। तो आइए हम आपको बताते हैं राबड़ी किस प्रकार से बनती है। ये आप देखिए राबड़ी बन रही है और इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ साधारण सी छाछ और आटे का प्रयोग किया गया है। इसमें आप कोई भी छाछ ले सकते हो, गाय की ले सकते हो, भैंस की ले सकते हो। छाछ के अंदर आप थोड़ा सा बाजरी का आटा मिलाएं और मिलाने के बाद में उसको धीमी धीमी आंच पर सेकें। धीमी धीमी आंच पर सेकने के बाद में जब वो आटा पक जाए तो आप राबड़ी को उतार लें और उसको पीने के रूप में खाने के साथ प्रयोग करें। इसमें कोई ख़ास प्रकार की चीज़ें नहीं डालनी होती। यदि आप राबड़ी का समझें तो राबड़ी में थोड़ा सा बाजरी का आटा, अगर आप चाहो तो मोठ का आटा भी डाल सकते हैं। और मोठ और बाजरी का दोनों का आटा जो है गर्म होता है, तो इसमें छाछ में डाल करके मिला करके रखने से थोड़ा गर्म में का महसूस होता है। अगर आप गर्म राबड़ी पिएंगे तो गर्म राबड़ी बन रही है, अपने पिएंगे। राबड़ी को पीने के बाद में आपको मालूम है कि सर्दी नहीं लगेगी, सर्दी भाग जाएगी, चाहे वो दिसंबर की सर्दी हो या जनवरी की सर्दी हो। और दूसरी जो राबड़ी होती है वो मई जून के महीने में पी जाती है। मई जून के महीने में पी जाने वाली राबड़ी की तासीर ठंडी होती है, और उसके अंदर आप जो मई जून के अंदर राबड़ी पीते हैं उसके अंदर आप वो भी इसी प्रकार से बाजरे के आटे की बनती है, और उसमें आप प्याज और वगैरह वगैरह डाल करके आप उसको पी सकते हैं। अब आपको राबड़ी बनाने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा बाजरी का आटा और थोड़ा सा मोठ का आटा लेना होता है, और उसको लेने के उपरांत आप राबड़ी बना सकते हैं। राबड़ी बनाने के उपरांत आप खाने के साथ लें, या गर्मियों में आप सुबह 8 बजे नाश्ते में भी ले सकते हैं। राबड़ी स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभप्रद है और राजस्थान में बहुत मशहूर है राबड़ी। ठंड के दिनों में पीने से इसकी तासीर ठंडी होने के कारण आदमी को मानसिक तौर पर और स्वास्थ्य की दृष्टि से एक सुकून सा मिलता है। ठीक उसी प्रकार गर्मियों में जैसे कि आपने कुछ ही ठंडी चीज़ का सेवन किया हो, और सर्दियों के अंदर यदि आप राबड़ी पीते हैं तो राबड़ी आपको गर्म पीनी होगी, और वो भी बाजरी और मोठ के आटे की बनती है। थोड़ा सा उसमें नमक डाल करके हिला करके नमकीन बना करके उसका टेस्ट लिया जा सकता है। अगर आपको ज़रूरत पड़े, सर्दियों में सर्दी ज़्यादा लगे, तो आप मोठ बाजरी के आटे की राबड़ी नमक डाल करके हल्का इलायची डाल करके पिएं। और गर्मियों में यदि आपको गर्मी सताए मई जून के महीने में, तो आप इसी प्रकार से, इसी क्रम से राबड़ी बना करके, इसी प्रयोग से राबड़ी बना करके उसे ठंडी करके पी सकते हैं। गर्मियों में जो राबड़ी बनाई जाती है वो शाम के समय बनाकर रखी जाती है, और सर्दियों में जो राबड़ी बनाई जाती है
वो तुरंत फुरंत बढ़ने के उपरांत सेवन किया जाता है। तो आप ठंड के महीने में राबड़ी का आनंद लें और मई जून के महीने के अंदर भी आप ठंडी राबड़ी का आनंद लें। इस प्रकार से आपके स्वास्थ्य जो एकदम से मौसम के अनुकूल रहेगा। धन्यवाद साथियों।